સુરતના ઉમરા પોલીસ મથકમાં મોપેડની ડિક્કીમાંથી બે જીવતા કારતૂસ મળ્યા હોવાની પોલીસ ફરિયાદ નોંધાઈ હતી પોલીસ તપાસ કરતા પોલીસ પણ ચોંકી ઉઠી હતી પત્નીના પૂર્વ પ્રેમી જોડે બદલો લેવા માટે પોલીસ કર્મીએ જ આ આખું કાવતરું રચ્યું હતું અને પ્રેમીના મોપેડની ડિક્કીમાં જીવતા કારતૂસ મૂકી દીધા હતા સુરતના ઉમરા પોલીસ મથકમાં આર્મ્સ એક્ટ અંતર્ગત નોંધાયેલા ગુનામાં ચોંકાવનારી હકીકતો સામે આવી છે જેમાં એક પોલીસ કોન્સ્ટેબલ પતિ એ પોતાની પત્ની અને બેંકમાં કામ કરતા સિનિયર મેનેજર વચ્ચેના પ્રેમ સંબંધનો બદલો લેવા માટે સંપૂર્ણ કાવતરું રચ્યું હતું આ ઘટનાએ શહેરમાં ચકચાર મચાવી દીધી હતી गत 9 ડિસેમ્બર 2024 ના રોજ ઉમરા પોલીસને જાણ મળી હતી કે કોર્ડોર રોડ પર બેઝમેન્ટ parking માં એક મોપેડની ડીકીમાં શંકાસ્પદ ચીજવસ્તુ છે ડીકી ખોલીને તપાસ કરતા SLR રાઇફલના બે કાર્તુશ મળી આવ્યા હતા મોપેડના માલિકને પૂછપરછમાં આ કારતૂસ વિશે કોઈ માહિતી ન હોવાનું જાહેર થયું હતું અને ઉમરા પોલીસ મથકમાં આર્મ્સ એક્ટ હેઠળ ગુનો દાખલ થયો હતો પોલીસ તપાસમાં ખુલાસો થયો કે ફરિયાદી અને બેંકમાં તેની સાથે કામ કરતી મહિલા વચ્ચે પ્રેમ સંબંધ હતો આ મહિલાના પતિ અશ્વિન ચાંદે જે નાગપુરમાં પોલીસ કોન્સ્ટેબલ છે અને તેઓ આ સંબંધને લઈ નારાજ હતા જેથી બદનામ કરવા અને બેંક મેનેજરને ફસાવવા માટે તેમણે કાવતરું રચ્યું હતું અશ્વિન ચાંદે તેની પાસે રહેલા એસએલઆર રાઇફલના કારતૂસ તેના સહ આરોપી સોહેલ ખાનને આપ્યા અને ફરિયાદીની ડિક્કીમાં મૂકી દેવા જણાવ્યું ત્યારબાદ પોલીસ કર્મીએ સોહેલ ખાનને જ સો નંબર પર ફોન કરી પોલીસને આ અંગે જાણ કરાવી જેથી પૂર્વ પ્રેમીની ગાડીમાંથી કારતૂસ મળે અને પોલીસ કેસમાં બદનામી પણ થાય અને ફસાઈ પણ જાય ઉમરા પોલીસ સ્ટેશનમાં એક સો નંબર કા કોલ આયા થા કે ઘોડદોડ રોડ પે जो तो बैंक ऑफ बड़ोड़ा का ब्रांच है उसके पास में एक बाइक खड़ी है वो स्कूटी जो है वो संवेदनशील है स्कूटी तो वहाँ पुलिस जाके देखा तो स्कूटी का नंबर जीजे इक्कीस बी एन सेवन जीरो फोर नाइन था और ये स्कूटी की जब ओनरशिप की तपास की गई तो ये धन बिहारी पारसनाथ तिवारी करके एक व्यक्ति है जो बैंक ऑफ बड़ोड़ा में सीनियर मैनेजर है तो उसकी हाजिरी में स्कूटी को चेक किया गया तो स्कूटी में से दो लाइव कारतूस बरामद हुए तो हमारे तुरंत वहाँ पे हमारे हेडक्वार्टर से जो आर्मर है उनको बुलाया गया कि कौन से आ, वेपन के ये कारतूस हैं तो उन्होंने वेरीफाई किया कि जो एस वेपन है उसके ये दो लाइव राउंड है वो वहाँ पे स्कूटी की डिक्की में से ये बरामद हुए तो ओनर से इस विषय में पूछताछ की गई तो ओनर ने बताया कि मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता है और मैं बैंक में नौकरी करता हूँ इतने टाइम से मैं यहाँ पे सीनियर मैनेजर हूँ तो उससे पूछा गया कि आप पे आपको अगर किसी पे शक है कौन ऐसा कर सकता है तो जो फरियादी है इस मैटर में मिस्टर धन बिहारी ये जो मैनेजर है इसने बताया कि सर मेरे ही बैंक में काम करने वाली एक कलीग है उसके साथ इसका अफेयर था और ये धन बिहारी भी, भी मेरिड है और जो कलीग है वो भी मेरिड है तो इन दोनों ने थोड़े टाइम पहले डिवोर्स फाइल किया अपने अपने हस्बैंड वाइफ के साथ में तो जो धन बिहारी है उसका डिवोर्स का मैटर अभी भी पेंडिंग है और जो लेडी है साथ में कलीग थी उसने अपने पति के साथ डिवोर्स फाइल किया था लेकिन बाद में उसकी पति से सुलह हो गई और उसने धन बिहारी को साइड में करके अपने पति के साथ सुलह कर ली और विड्रॉ कर लिया उन्होंने अपना डिवोर्स काम किया था उसका हस्बैंड जो है वो लेडी का वो नागपुर पुलिस में कॉन्स्टेबल के रूप में तैनात है और उस पर उसने बताया कि मुझे उस पर डाउट है तो वो कॉन्स्टेबल भी यहाँ सूरत में आया हुआ था तो उसको बुला के पूछताछ की गई दोनों को क्रॉस वेरीफाई किया गया तो थोड़ी देर बाद में जो नागपुर पुलिस का कॉन्स्टेबल है वो टूट गया और उसने बताया कि ऐसे ऐसे इस तरह से मैंने ये प्लान किया था कि इसने मेरा जीवन ख़राब करने की कोशिश की मेरी वाइफ के साथ इसका अफेयर रहा और इसने मेरी वाइफ को भड़का के मेरे खिलाफ़ डोस का अप्लीकेशन फाइल करवाया वो हालांकि उसने विड्रॉ करवा लिया है तो मैं इससे बदला लेना चाहता था और इसीलिए दो एस के लाइव कारतूस जो है वो इसकी स्कूटी की डिग्गी में उसने एक व्यक्ति जिसको ये जानता है सोहेल सलीम खान उसके द्वारा द्वारा वहाँ पे रखवा दिए डीसीपी विजय सिंह गुर्जरे तो के फरियादी बैंक सीनियर मैनेजर મેનેજર છે બંને વચ્ચે પ્રેમ હતો અને બંને પોતપોતાના પતિ પત્નીને ડિવોર્સ આપવા ઈચ્છતા હતા આ માટે કાયદાકીય પ્રક્રિયા પણ શરૂ કરી હતી આ દરમિયાન મહિલા અને તેના પતિ જે કોન્સ્ટેબલ છે તેમના વચ્ચે સમાધાન થઈ ગયું અને તેથી તેઓએ ડિવોર્સ કર્યા નહોતા कांस्टेबल पति आ संबंध थी नाराज तो अने बदलो लेवा इच्छतो तो जेथे त्याने आ खोटा केस म मा फसाववा मांगतो होतो हाल पुलिस से तेनी धर पकड़ करी कायदेसरनी कार्यवाही हात धरी छे और सोहेल को ही जो लागपुर पुलिस का कांस्टेबल है उसका नाम अश्विन बंसीलाल चांदे है उसी ने सोहेल को बोला कि ये दो कारतूस तुम रख के 100 नंबर पे फोन करके चले जाना तो उससे पूछा ऐसा क्यों किया गया तो वो अपनी पत्नी का प्रेमी था उसको झूठे मुकदमे में वो फंसाना चाहता था इस वजह से उसने दो लाइव कारतूस वहां पे रखे लेकिन उमरा पुलिस स्टेशन की टीम है इन्होंने एफ आई करने से पहले आरोपी बनाने से पहले उससे पूरी पूछताछ की दोनों से क्रॉस वेरिफिकेशन किया तो क्रॉस वेरिफिकेशन में ये सामने आ गया कि ये जो सीनियर मैनेजर है ये लाइव कारतूस में ले इसमें इसकी कोई गलती नहीं है और ये सब जो किया है ये वो पुलिस कांस्टेबल ने ये दो कारतूस रखवाए हैं पुलिस कांस्टेबल से पूछताछ की गई कारतूस के संबंध में तो आरंभिक उसने बताया है कि जब वो ट्रेनिंग में था तो वो लोग गढ़ चिरोली गए थे और वहाँ से उसने क्योंकि वो नक्सलाइट एरिया है तो बोला सर वहाँ फायरिंग में कोई काउंटिंग नहीं हो रही थी हमारे कारतूस की तो वहाँ से हमने दो कारतूस लिए थे तो अभी हम तथ्यों की जाँच कर रहे हैं कि वो सही बोल रहा है या गलत बोल रहा है तो वहाँ उनके नागपुर में कमिश्नर सर है उनको ऑफिशियली यहाँ से इन्फॉर्म किया जाएगा और उमरा पुलिस स्टेशन की टीम है उसकी तत्परता से एक निर्दोष आदमी है उसके खिलाफ गलत एफ होने से बची है और निष्पक्ष सभी मामले की जांच चल रही है ब्यूरो रिपोर्ट एस ट्वेंटी न्यूज सूरत